अभी तो आते मम्मा साल में। डर लग रहा है बहुत ज्यादा, बट फोटोशूट करना है। वीडियो करो ना, वीडियो मत देखो वीडियो। अबे कहाँ तुम लोग डरते हो? वो है देखो भीम का पैर, आगे जा। वो जो त्रिशूल बना है ना, वही है भीम का पैर। मेरे आँख में तो दिख रहा है। कब का देख। मेरे को पिछले बार बोले थे दादा, मतलब यही आनंद दादा, कि उसमें त्रिशूल का पैर लगा है, वही है भीम का पैर। वो और ऊपर जाओगे ना तब दिखता है। अच्छा, पानी भी आ रहा नहीं। अब उतना डर नहीं लग रहा। अभी आएगा ना बाबू। खड़ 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 करेगा ना तब पता चलेगा। अब आदत हो गया है ना, थोड़ा सा नहीं लगता। अब मैं व्यू देखूंगी। खट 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 कितना मस्त है। मैं तो इसी में बैठा था। और जब खराब होता होगा तब कैसे करते होंगे? क्या हो गया? हेलीकॉप्टर में आते होंगे। क्या हो गया? डर वीडियो भी बना रहा हूँ, डर और काम करिए नजारा ना, वीडियो देख लेना, आप बात कर ले। दे मैं बना देता हूँ ना, मेरे को क्या है, हम तो भैया दे दे नहीं ओ बस आखिरी में डर लगता है वो, और खड़खड़ होता है तब। का अच्छा लगा थे दादी को, काश ऐसी सुख रोज रोज मिलती। सही बोल रहे। रोज ऊपर जाना, रोज नीचे यहाँ आना। काम कर। अच्छा दादा से पूछ लेना, रोज आते जाते हैं क्या? एक साल बाद आए, क्यों बोल रहे हो? हाँ, उसी का खींचना। एक साल बाद खाली गया। मानोगे आप? नहीं मानोगे? आप अपने आप को बड़ा खिलाना। दादा, आनंद दादा 1 साल बाद आए हैं आप। अरे बाप रे, हाँ ये आश्चर्य, कोरोना का है। बंद रहो। करते खास थस। क्या करेगी, खांसी आ रहा तो अपने सारे रुमाल जरा के है साथ में उधर वीडियो बना पीछे। ओ भाई। डर लग रहा है मेरे बेटे को। माऊ एक खड़ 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 हुआ। और ये हम लोग नीचे गिर जाएंगे। माऊ अब कोई दिक्कत नहीं यार, अब गिरेंगे भी ना, अब पानी में जाएंगे। डरना किसको आता है? मेरे को तो आता है भैया, मैं बच जाऊंगा। मेरे को नहीं आता। दादी को भी आता है, दादी बड़ी मम्मी को भी आता है, बच गए। मम्मी को भी आता है शायद। मम्मी आता है? नहीं आता। बोला नहीं आता। मम्मी तो मार कर देगी तालाब को। वो तो जाके देख। बोट तब ठीक है, 3 तैरने वाले हैं, हम 4 को बचा देंगे। मत बाहर कर। अरे हाँ, बाहर निकलने को बाबू मत कर। कितना वो है ये। खड़े भी नहीं होना है बेटा, बैठ बैठ। खड़े होगा तो नीचे भसक जाएगा यही। नहीं, बैलेंस बैलेंस इधर ना ऐसे हो जाएगा, फिर वो तार से हट जाएगा। ये हम लोग किधर जा रहे कैसे करके खींचे। हैं? अभी गए चलो फिर से भरवा होगा। माऊ हाथ टूट गया, पैर टूट गया। अब होगा फिर से धर। अरे बाबू उतर गया यार। हाँ आ जा, चढ़ बैठ मोर ऊपर। ओ वहाँ तक घूमे। ट्रॉली में मास्क लगा के बैठना, हाथ बाहर ना निकाला, चालू अब वहाँ से तब मैं पड़ गई।